રાજસ્થાનના હનુમાનગઢ જિલ્લામાં ઇથેનોલ પ્લાન્ટના વિરોધે હિંસક સ્વરૂપ ધારણ કર્યું છે રાઠીખેડા ગામમાં ચારસો પચાસ કરોડના પ્રોજેક્ટ સામે વિરોધ કરી રહેલા ખેડૂતો અને પોલીસ વચ્ચે જોરદાર ઘર્ષણ થયું હતું રોષે ભરાયેલા ખેડૂતોએ ટ્રેક્ટરો વડે પ્લાન્ટની દિવાલ તોડી નાખી હતી અને પોલીસ વાહનો સહિત સોળ ગાડીઓમાં તોડફોડ કરી આગ ચાપી દીધી હતી परिस्थिति काबू में लेवा पुलिस ए लाठी चार्ज और ने गैस ना सेल छोड्या हाता आ घर्षण मा कांग्रेस ना धारासભ્ય अभिमन्यु पुनिया सहित अनेक लोको घायल थया छे घटना काय महुआ जिसमें महापंचायत आज हुई थी ये संघर्ष समिति है जो यहाँ एथेनॉल फैक्ट्री लगने वाली है उस संबंध में एक महापंचायत की गई थी उसकी उसके बाद कुछ लोग और आगे जो जो महापंचायत में जो लोग शामिल थे सारे के लोगों ने उस फैक्ट्री की तरफ पूछ किया गया प्रशासन के द्वारा मनाही भी की गई हम लोग प्रशासन और पुलिस लगातार बातचीत कर रहे थे और बातचीत के बीच में ही और ये लोगों ने पूछ किया और पूछ के बाद कुछ असामाजिक तत्वों ने वहाँ अंदर तोड़फोड़ भी की है हमारे द्वारा विधिवत कार्रवाई की जा रही है और जिन्होंने भी कानून तोड़ा है उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है कितनी है इसमें हमारे पुलिस के पांच जवान हैं जो हनुमानगढ़ में अभी भर्ती हैं पुलिस हल्की फुल्की छोटे लगी हैं जवानों के बट पांच जवान हैं जो हमारे भी हनुमानगढ़ में बिल्कुल कार्रवाई की जा रही है अभी अभी इसमें हमने सात लोगों को डिटेन किया है और कुछ लोग हैं जो हॉस्पिटल में हैं उनको भी उनकी भी देखभाल की जा रही है